न्यूयॉर्क के हडसन रिवर में 10 अप्रैल को एक दुखद हेलीकॉप्टर दुर्घटना में 6 लोगों की जान चली गई, जिसमें एक स्पेनिश परिवार के 5 सदस्य और पायलट शामिल थे। ये घटना न्यूयॉर्क शहर में हेलीकॉप्टर पर्यटन की सुरक्षा पर कई बड़े सवाल उठाती है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा कौशिक और आप देख रहे हैं एनबीटी इंटरनेशनल। तो ये घटना आखिर कैसे हुई, चलिए आपको डिटेल में सब कुछ बताते हैं। दरअसल ये हेलीकॉप्टर बेल 206L4 लॉन्ग रेंजर 4 मॉडल था, जिसे न्यूयॉर्क हेलीकॉप्टर टूर कंपनी संचालित कर रही थी और इसने डाउनटाउन मैनहट्टन हेलीकॉप्टर से 2:59 पर उड़ान भरी। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के चारों ओर घूमते हुए जॉर्ज वॉशिंगटन ब्रिज के पास पहुंचा। उड़ान के लगभग 16 मिनट के बाद यानी 3:17 पर हेलीकॉप्टर हवा में टूटकर उल्टा होकर हडसन रिवर में जा गिरा। ऐसे में पीड़ितों ने क्या जानकारी दी, इसके बारे में आपको बताते हैं। इस घटना में पीड़ितों की जानकारी आपको बताते हैं। दरअसल स्पेन के बार्सिलोना से आए परिवार में अगस्टिन एक्सोबार, उनकी पत्नी मर्से और उनके 3 बच्चे, जिनकी उम्र थी 4 साल, 5 साल और 11 साल, वो भी इसमें शामिल थे। पायलट की उम्र 36 वर्ष की थी, लेकिन उनकी पहचान सार्वजनिक नहीं की जा रही है। इसके अलावा चश्मदीदों के अनुसार हेलीकॉप्टर के रोटर ब्लेड और अन्य हिस्से हवा में अलग हो गए थे, जिससे ये दुर्घटना हुई। फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन यानी FAA और नेशनल ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड इस दुर्घटना की जांच में अभी भी जुटी हुई है। इसके अलावा अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो ने इस दुर्घटना पर गहरा शोक भी जताया है। ये दुर्घटना न्यूयॉर्क शहर में हेलीकॉप्टर पर्यटन की सुरक्षा पर कई बड़े गंभीर सवाल उठाती। बहरहाल ये कोई पहला मामला नहीं है, बल्कि हवा में ऐसे पहले भी कई सारी दुर्घटनाएं देखी जा चुकी हैं और इसमें कई लोगों की जानें भी अक्सर चली जाती हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी वर्ल्ड से जुड़ी छोटी और बड़ी खबरें देखने के लिए आप भी बने रहिए एनबीटी इंटरनेशनल। Right on the Hudson River, so my windows face Manhattan, and I work from home, so I actually heard it before I saw it. I was sitting here at my desk, and I heard what sounded like a series of gunshots. It was a very loud, repetitive sound in the air. So I looked out my window right here, and I saw a helicopter falling to pieces. And I watched multiple pieces splash down into the river below. And I was wondering what happened. Did it get shot down? Because again, I thought it was gunshots when I first heard it. But you know, I'm putting the pieces together as I'm hearing news stories, and it does sound like I was maybe hearing the propeller smacking into something, as it was multiple sounds in a row. As hard as it is to say, I think a lot of us have maybe gotten numb from hearing in the news. You know, it's almost every week now that you're hearing something terrible happening somewhere in the country. It's a different feeling to see it outside your window, and it's horrible to hear that, you know, whoever was involved, whether it was a family or a sports team or whatever, it's really tragic. And I'm definitely shaken up knowing that I watched this happen to this family outside today.